أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عزیزان محترم معزز و محترم دوستو ٹھٹا جات دے تمام دوست میرا ایک اعلان سماعت کر لو کوئی مرید ہوئے یا مرید نہ ہو جس محفل کرانی ہوئے من صدنا ہوئے وہ پہلے عمران بھائی کو لایا کرو اے مینوں دسن گے بھی فلانی جگہ تے محفل ہے تے تساں آونا ہے میں ٹائم بناواں گا تے اس بندے کول آواں گا جس نہ آکھیا انہاں نوں تے انہاں دستخط نہ کیتے اودے کول میں کو نہیں آواں بات یہ سمجھ چاہ گئی جے کہ نہیں اے تواڈے ہیڈ نے تے ہیڈ نوں ہیڈ منیا کرو تے انہاں دی سپرویژن نے چلیا کرو جس انہاں بائی پاس کر کے سجنا ہوے اس کوئی اور مولوی سجنا ہے میں کوئی نہیں ہوں پہلی بات کلیئر ہو دوجی بات پترا جڑا بندہ آوندا تے جاندا ہے نا تے تسی دکھے نال ملدے ہو انج دا ملن مزیدار کو نہیں ہوندا تہانوں ساریاں نوں پتہ ہے میں اتوار نوں صرف ملن واسطے گھر رہنا دیتی بھی کسے میں مجبوری کیتی ہے نا جدو دا میں اعلان کیتا ہے کہ میں اتوار نو گھر رہاں گا میں کسے بڑا زور بھی لایا ہے بڑا کچھ بھی کیتا ہے تے میں کہ میں اس دن نہیں جانا میں سنگیاں نال وعدہ کیتا ہے میں تہانوں ملن واسطے بانا ہے لہذا تسی آ کے محبت نال پرسکون طریقے نال میں ملنا ہوئے تے آ کے مل لیا کرو اے جڑا پیار تہاڈا گھر آیا یکدم جاگدا ہے بس دھکے نال پچھو اسی بھی مل لئیے ملن شلن کو نہیں ہوندا تسی دھکے دیندے ہو اے دھکے نہیں دے دے بندے نے احترام کرنا چاہیے ہے ہر بندے دا اور محبت کرنی چاہیے ہے لیکن او دا احترام دا اور محبت دا ایک اپنا طریقہ ہونا چاہیے سو سارے بچے اس طریقے نوں وی سمجھن دی کوشش فرماؤ پیار اگر دل وچ ہوے تے اس بندے نوں دھکا دینا ضروری نہیں پیار ہونا ضروری ہے آپ سب احباب نو اگر کسی نہ پیر من دیو راہبر من دیو رہنما من دیو تو ان پھر فالو کرنا بھی ضروری ہے بیٹا سب تو پہلے جڑی بات سمجھنی ہے آپ بچیاں نو کوئی ضروری ہے کہ معاشرے وچ ہر بندے دی ذمہ داری اکو جئی نہیں پلیز اپنے دل دیاں کرنا نال میری بات ہر بندے دی ذمہ داری اکو جئی ذمہ داریاں دے طبقات نے اور مقام اور مرتبے دے مطابق ذمہ داری آپ بیان کرو کیا ڈاکٹر تے مریض دی ذمہ داری اکو جئی نہیں نا اس طرح عالم اور جاہل دی ذمہ داری بھی اکو جئی اس طرح امیر اور غریب دی ذمہ داری بھی اکو جئی نہیں استاد تے شاگرد دی ذمہ داری بھی اکو جئی یہ سارے ایک دوسرے نال جڑے ہوئے نے معاشرے دے مختلف ایلیمنٹس نے معاشرہ انہاں نال مل کے چلدا ہے لیکن ہر پرزے دی ذمہ داری اکو نہیں ہر پرزے دی ذمہ داری وکھری وکھری اور انہوں اپنی اپنی ذمہ داری دا احساس ہونا چاہیے میں چونکہ بات کرنی ہے دینی حوالے نا تو آپ اس کو سمجھو حضور ارشاد فرما دے من را منکم منکرن فلیغیر بیدہ دین دے مخالف معاشرے دے بگاڑ دے مطابق غلط کام دیکھے تو اس نو ہتھ نال روکے بازو دی قوت نال اس کام نو روکے
ਇਹ ਈਮਾਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ। ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀ ਜਾਏ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਦੀਨ ਨੇ ਕੀ ਲਾਈ ਹੈ? ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਹੱਥ ਨਾਲ ਰੋਕੋ। ਮਗਰ ਅਜੇ ਬਾਤ ਇੱਥੇ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਬਾਤ ਅਗਲੀ ਕਿਆ ਹੈ? ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ, ਫਇਨ ਲਮ ਯਸਤਤਿਅ ਫਬਿਲਿਸਾਨਿਹਿ। ਅਗਰ ਹੱਥ ਨਾਲ ਰੋਕਣ ਦੀ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ ਤਾਂ ਫਸਾਦ ਨਾ ਮਚਾਏ। ਜ਼ਬਾਨ ਨਾਲ ਰੋਕੇ ਕਿ ਬਾਈ ਗਲਤ ਗੱਲ ਹੈ, ਇੰਜ ਨਾ ਕਰੋ। ਔਰ ਅਗਰ ਜ਼ਬਾਨ ਨਾਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰੋਕ ਸਕਦਾ ਔਰ ਇਸ ਦੀ ਤਾਕਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ, ਫਿਰ ਉਸ ਬੁਰਾਈ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਬੁਰਾ ਸਮਝਿਆ ਔਰ ਇਹ ਈਮਾਨ ਦਾ ਨਿਚਲਾ ਦਰਜਾ ਹੈ। ਮਗਰ ਬੇਈਮਾਨੀ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਵੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ ਕਿ ਅੰਦਰ ਈਮਾਨ ਹੈ ਜਿਸ ਤੋਂ ਬੰਦਾ ਉਸ ਨੂੰ ਬੁਰਾ ਸਮਝਦਾ। ਅਗਰ ਬੰਦਾ ਬੁਰਾਈ ਨੂੰ ਬੁਰਾਈ ਸਮਝਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ ਕਿ ਅੰਦਰ ਈਮਾਨ ਹੈ। ਆਪ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ? ਤੋ ਬੇਟਾ ਈਮਾਨ ਦੇ ਤਿੰਨ ਤਬਕਾਤ ਹੋ ਗਏ, ਦਰਜਾਤ ਹੋ ਗਏ, ਤਿੰਨ ਦਰਜੇ ਹੋ ਗਏ। ਪਹਿਲਾ ਦਰਜਾ ਹੈ ਕਿ ਬੰਦਾ ਹੱਥ ਨਾਲ ਰੋਕੇ। ਹੁਣ ਇਹ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਹੀਂ। ਇੱਥੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਬਾਬਾ ਖਾਦਮ ਰਿਜ਼ਵੀ ਬਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ। ਗੱਲ ਦੀ ਸਮਝ ਲੱਗੀ ਕਿ ਨਾ ਲੱਗੀ? ਜਬ ਕਿ ਦਰਜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਰੀਜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਰਜਾ ਕਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਤਰੀਜਾ। ਉਹ ਸਿਰਫ ਇੰਨੇ ਜੋ ਕਿ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਦਿਲ ਲਈ ਸਮਝ ਲੈਣ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਆਉਂਦੇ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਬਾਬਾ ਖਾਦਮ ਰਿਜ਼ਵੀ, ਉਹ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਬਾਬਾ ਖਾਦਮ ਰਿਜ਼ਵੀ ਬਣਦੇ ਨੇ ਤੇ ਭਾਜੀ ਬਾਬਾ ਖਾਦਮ ਰਿਜ਼ਵੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਚ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਹੁਣ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਬਾਬਾ ਖਾਦਮ ਰਿਜ਼ਵੀ ਬਣਨ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਅਜੇ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ। ਬਾਬਾ ਖਾਦਮ ਰਿਜ਼ਵੀ ਦੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ, ਔਰ ਉਹ ਆਪ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਰਾਬਰ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ, ਤੋ ਹੋਰ ਕਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਕੋ ਬਣੇ? ਤੋ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਦੋ ਵਾਰੀ ਤਹਿਰੀਕ ਲੱਭੈਕ ਦੇ ਨਾਰੇ ਮਾਰ ਲੈਂਦਾ, ਉਹ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਵੀ ਖਾਦਮ ਰਿਜ਼ਵੀ ਸਾਹਿਬ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਭਾਜੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਇੱਕ ਹੀ ਸੀ। ਉਮਰਹਾ ਦਰਕਾ ਬਾਓ ਬੁਤਖਾਨਾ ਮਿਲਾਲਦ ਹਯਾਤ, ਤਾਜ਼ਾ ਬਜ਼ਮੇ ਇਸ਼ਕ ਯਕ ਦਾਨਾ ਰਾਜ਼ ਆਇਦ ਬੁਰੋਂ। ਇਹੋ ਜੇ ਰੋਗ ਸਦੀਆਂ ਪੈਦਾ ਬਾਅਦ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਰੋਜ਼ ਇੰਜ ਦੇ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਕਾਹਤੁਰ ਰਿਜਾਲ ਦੇ ਦੌਰ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਐਸੇ ਆਦਮੀ ਦਾ ਕਿਸੇ ਕੌਮ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਹੋਣਾ ਉਸ ਕੌਮ ਦੀ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬੀ, ਜੈਸਾ ਬਾਬਾ ਖਾਦਮ ਰਿਜ਼ਵੀ ਸਾਹਿਬ। ਤੋ ਦਰਜਾ ਸਾਡਾ ਹੈ ਤਰੀਜਾ। ਹੁਣ ਰਜ਼ਾਕਾਰ ਆਖੇ ਮੈਂ ਡੀ ਪੀ ਯੂ ਤੇ ਭਾਈ ਅਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਮੰਨੀ? ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਇਹ ਗੱਲ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਹਾਂ ਤੇ ਭਾਈ ਅਸੀਂ ਆਖਿਆ ਭਾਜੀ ਰਹਿਣ ਦਿਓ, ਤੁਸੀਂ ਰਜ਼ਾਕਾਰ ਹੋ, ਰਜ਼ਾਕਾਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਦੋ ਦਿਨ ਨੈਟ ਤੋਂ ਮਿਰਜ਼ੇ ਜੈਸੇ ਸਕਾਲਰਸ ਨੂੰ ਸੁਣ ਲੈਂਦਾ, ਉਹ ਆਂਦਾ ਬਾ ਸਾਡੇ ਮੌਲਵੀਆਂ ਸ਼ੁਦੈਨ ਤੇ ਪਤਾ ਹੀ ਕੋਈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਹੁੰਦਾ ਚੂਹੇ ਨੂੰ ਸੁੱਟ ਦੀ ਗੱਡੀ ਲੱਭੀ ਤੋਂ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਪੰਸਾਰੀ ਹਾਂ। ਭਾਈ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਭਾਈ ਇਹੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਨਹੀਂ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਹਿਚਾਣ, ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਪਹਿਚਾਣ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ। ਔਰ ਮੁਆਸ਼ਰਾ ਸਾਡਾ ਇਜਤਮਾਈ ਤੌਰ ਤੇ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਸਾਡੇ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਦਾ ਇਹ ਆਲਮ ਹੈ, ਇੱਕ ਦਿਓਬੰਦੀ ਆਲਮੇ ਦੀਨ ਨੇ ਮੁਫਤੀ ਤਾਰਕ ਮਸੂਦ, ਮੇਰਾ ਬਈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਖਤਲਾਫ, ਠੀਕ, ਮੈਂ ਬਰੇਲਵੀ ਹਾਂ, ਉਹ ਦਿਓਬੰਦੀ, ਮੇਰਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਉਹੀ ਇਖਤਲਾਫ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਅਹਿਮਦ ਰਜ਼ਾਦ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਅਲਫਾਜ਼ ਬੋਲੇ ਨੇ
सवाल है कि क्या ओदे उते कतल दा फतवा जारी करना ये किसे आलिम बंदे ने ओदे उते फतवा दिता है। इत्थे सोशल मीडिया वेखो ते भरिया पिया है गुस्ताख रसूल की एक सजा सर तन से भाई वो है तो सही पर क्लियर ते कर लो बा गुस्ताख रसूल है कि नहीं कि नहीं कि नहीं। अगर इस तरह ही तुसी करोगे आज तुसी उन्हां नूं आखोगे गुस्ताख रसूल ने परसों वो किसे तो फतवा ठोक देंगे भाई फलाना मौलवी भी गुस्ताख रसूल तो किसे ने तुसी जीवन दे होगी जीवन दे होगी जीवन दे होगी। ऐसा ना करो भाई साहब मुआशरे नो ठंडा करो कूल करो मुआशरे नाग ना लाओ मुआशरे में फतवा बाजी का माहौल ना बनाओ कि एक दूसरे के फतवे ला ला के कतलो गारत ते फिरका वारियत का बाजार गर्म कर। जो जिस आदमी का मकाम है वो उस मकाम की बात करे जिस बंदे ने यही नहीं पता मेरे जैसे के गुस्ताखी रसूल है कि एदे विच नीयत दा अमल दखल की है एदे ए जेड़ा लफ्ज बोलदा है ए लजूमे कुफर है इल्तिजामे कुफर है कलामी कुफर है या फिकी कुफर है ए किस मकाम दा कुफर है या फिर ए इर्तिदाद है या एदे उते या गुस्ताखी दा इर्तिकाब है या एदे उते फतवा कतल सा ऐवें ही बंदे आंदे उठो आए ते ठा दियो ए भाई इतने जज्बाती ना बनो खुदा रा अपनी एनर्जी संभाल के रखो किसे दीन दी जगह ते जदू लोड होई उथे काम आवेगी अपनी एनर्जी वेस्ट ना करो वो कम अज कम मैं मुफ्ती तारक मसूद दे उत्ते जेड़ा फतवा है ना हुण ठोकिया है ना मैं दा कतल करना जाए मैं ओदे आके च मैं इस चीज दा कायल मेरे उत्ते भी बेशक ला लो लेकिन जेड़ा बंदे उत्ते जो फतवा नहीं लगता लाओगे तो मुआशरे च बिगाड़ पैदा होगा मुआशरे च फिरका वारियत फैलेगी। तो चंद बंदे चूंकि मैंने भी सुन दे लिया मैं उन्होंने जरूर आखना है कि ऐसी किसी मुहिम में शामिल नहीं होना जेड़े चंद मेरी गल मुरीद ते सुनदे ही ना होर को सुने या ना सुने कि भाई असी ऐसी किसी मुहिम का हिस्सा नहीं कि फलाना जेड़ा है गुस्ताख रसूल है तो उन्हें कतल कर दियो गुस्ताख रसूल नु कतल करन दा फतवा देन दा पाकिस्तान च इख्तियार मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब को आले सुन्नत दे मुतफिका तौर ते मुफ्ती आजम वो फतवा देन में फलाना बंदा गुस्ताख रसूल है ते दा कुफर ये दा कतल जायज है वो देन जिस बंदे पूरी तरह छे कलमे नहीं आते इतने वो भी बह के खलो के आंदा आ फलाने जा जा जी ठीक तेरी ऐसी ते तैसी ते तैसी मुआशरे किस तरफ ले जा रहे हैं साढ़े मुल्क सिख रहा ने साढ़े मुल्क हिंदू रहा ने साढ़े मुल्क ईसाई रहा ने द्योबंदी रहा ने अहल हदीस रहा ने शिया रहा ने बरेलवी असी रहा कट्ठिया रहना है मुल्क लकीर मारनी है तो भाई मैं इस गल दा कम अज कम कायल नहीं कि तुसी इन्ने गरम हो जाओ मेरी सोच और मेरी फिक्र है कि तुसी पहले तमीज सीखो और मुड़ तुसी दीन सीखो उस तो बाद तुसी गल करो दीन दी फिलहाल तुसी सिर्फ दीन जेड़े मुअतबर उलमा ने उन्हें फॉलो करो कम अज कम जेड़े रिजवी भाई ने वो कम अज कम साध भाई ते रह रहे जेड़े आंदे ने कैसी रिजवी हां वो फतवा लाण तो पहला साध भाई ती ती जिम्मेदारी लैण कम ज कम जी वो लाण साध साहब बोलदे कोई नहीं है उन्हां तो भी अगां लग के कतल दा फतवा लाई बैठे भाई हुण ते बंदे ने यकीन करो गल करदे डर आउंदा है परसों साडे ते भी ना फतवा ला तो ये चीजा फिर बदनाम कर दियां ने अहले सुन्नत भाई अपनी जिम्मेदारी का एहसास करो अगले दिन जज साहब मेरा उन्होंने इख्तलाफ बिल्कुल है
इस चो नहीं बोलना इमरान खान के खिलाफ क्यों दिते, इस वजह से नकादियां ने रियायत क्यों दी, लेकिन उन्होंने अपना जड़ा है सी जजमेंट उन्होंने वापस ले लिया, तो साडा उन्होंने गल तय हो गई। लेकिन मैं एक सवाल करना कि मेहनत सिखा दे सारे अकायद नाल इख्तलाफ, हिंदुओं के अकायद नाल भी मैंने इख्तलाफ, कुफर ने सीधा सीधे काफर ने, ईसाई ईसाई मुशरिक ने मुशरिक ने, लेकिन मेरी दुकान ते अगर वो आ जान तो उन्हां दी बेटी भी ते बीवी भी नाल होवे तो क्या मैं उठे ही उन्हां गाला कढ सकदा? फिर ये मैंने हजूर की तालीम हो, ये रसूलुल्लाह ने मैंने तालीम दी है भाई, कम अज कम जिस नबी का मैं कलमा पढ़िया है मेरे नबी ते रहमत लिल आलमीन, मेरे हुजूर दी तालीम तो भाई ऐसी नहीं है। तो मुआशरे के अंदर एक ना मतलब ऐसा मैं फील होता है कि लोगों के चो तमीज निकलती जा रही है, आदाब निकलते जा रहे हैं, लोग इख्तिलाफ नहीं करते मुखालफत करते, इख्तिलाफ तो करते तो ठीक है, इख्तिलाफ पढ़े लिखे लोग करते, जाहिल मुखालफत करते, इख्तिलाफ करो मगर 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 दलील ना, दलील ना, दलील ना, दलील ना, दलील ना। इख्तिलाफ आरादा होना, मुख्तलिफ आरा और मुख्तलिफ सोच होना, ये इंसान दी फितरत है, इहदे च कोई प्रॉब्लम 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 आ इख्तिलाफ हो सकता है, थोड़े बुजुर्गों च इख्तिलाफ है, इमाम अबू हनीफा इमाम मालिक के दरमियान इख्तिलाफ, इमाम मालिक और इमाम अहमद हम्बल के दरमियान इख्तलाफ, इमाम अहमद हम्बल और इमाम शाफी के दरमियान इख्तलाफ है, इमाम शाफी इमाम आजम दे मजार ते आए तशरीफ लाए ज़ियारत वास्ते, हालांकि उन्होंने इख्तलाफ है, हुण भी है, शवाफे का और मसला के साडा और मसला, उन्होंने मजार ते आए तो शाफी मसलक के अंदर आमीन उच्ची आखी जाती है, इमाम साहब हजरत इमाम आजम दी मजार ते आए तो उन्होंने आमीन आहिस्ता तो शिगिरदा सवाल किया पे सरकार पीछा ते आमीन मिल जार कर दे ते आज इत्थे आराम नाल क्यों आखी, फरमाया साहिब मजार दे अदब तो वो आहिस्ता कहण दे कायल सन ते मैं अज उन्होंने मजार ते आया, अज उन्होंने दे अदब तो मैं उन्होंने तकलीफ की, साडे बुजुर्ग ते ऐसे सन, साढ़े असलाफ तो ऐसे सन, और साढ़े अंदर से भाई साहब बहुत बहुत प्रॉब्लम्स ने, बहुत मसाइल ने, तो सब तो पहले तीन दर्जात ने ईमान दे, पहला दर्जा दर्जा हाथ नाल रोको, ए मकाम है बादशाह दा और गवर्नमेंट जिथे भी गवर्नमेंट है पावर है, गवर्नमेंट अपनी कुव्वत नाल दीनी तबका दे अंदर और पाकिस्तान दे अंदर रूल्स दी इंप्लीमेंटेशन करे, बजोरे बाजू और बुराई नू रोके, क्योंकि वो ताकत रखती है। दूसरा तबका है ज़बान नाल बुरा कहना, ए हक के उलमा दा कि आलम नु शरी हैसियत दा इल्म है, उहदे मुताबिक वाखे कहे, असी आलम दी बात सुन के उसनु अगे बयान कर सकने कि भाई मैं आज जुमा पढ़िया, मैं फुला आलम को सुनिया, वह फरमा रहे सन कि यह चीज बुरी है, आप लोग समझ आ गई, और तीसरा तबका है उसनु बुरा समझना, और ये है अवामुन नास वास्त कि अवाम बुरी शय तू नफरत करे और उन दिल विच बुरा समझे और उदे तू दूर रवे, वो अपने अपने मकामो मरतबे नु समझो और अपने अपने मकामो मरतबे दे मुताबिक अपनी जात नु पेश करो दीन दी खिदमत वास्ते।
जिदे कोल पैसा है वो पैसा दीन वास्ते लाए, जिदे कोल इल्म है वो इल्म नाल दीन दी खिदमत करे, जिदे कोल वक्त है वो वक्त लगा के दीन दी खिदमत करे। भाई साहब जो जो किसी कोल ताकत है वो ताकत लगा के दीन दी खिदमत करे। हजरत अली पाक सरकार को माल नहीं सी इब्तदाए इस्लाम विच, लेकिन उन्हां कोल कुव्वत बाजू सी, उन्हां दे क्रेडिट विच है फातिह बदर हुनैन मौला। तो हजरत उस्मान गनी कोल माल बहुत सी, तो उन्हां दे क्रेडिट विच उन्हां दी ये तमगा है, उन्हां दा उन्हां दी इम्तियाजी शान है कि हजूर नू दीन वास्ते जिस वेले जरूरत पई है उस्मान गनी ने अपना माल पेश कर दिया। ये है कि जो किसी को ताकत है वो दीन वास्ते अपनी ताकत पेश करे। मैं ये रखना मेरे तरफ वादर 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 अजीजो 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 हुन आ गया मसला है खत्मे नबुव्वत। खत्मे नबुव्वत का मसला उम्मत का मसला नहीं है, यानी ये मसला इज्तिहादी नहीं है, ये मसला क्यासी नहीं है, ये मसला उम्मत दा इजमाई मसला भी नहीं है। मैं अपनी बात जो मेरी समझ चाहता है कि ये वो मसला नहीं जिदे हजूर तो बाद उम्मत ने इजमा कीता है, ये वो मसला नहीं है जिदे उत्ते हजूर तो बाद उम्मत ने क्यास कीता है, ये वो मसला नहीं जिदे उम्मत दा फरोई इख्तलाफ है, ये वो मसला है जिस दे बारे हजूर फरमांदे ने इन्नी इंदल्लाहि मक्तूबुन खातमन नबीजीन व आदमुल मुंजदिलुन फी तीनतिही। हजूर फरमांदे ने अजे आदम अलैहिस्सलाम दी अल्लाह मट्टी नई बनाई थी, फैसला उसले कीता के खातमन नबीजीन दा ताज मुहम्मद पाक दे सर ते रखा। आपनु मसले दी समझ आई के ना आई? यानी अजे आदम पीछे बने ने, तो जो आदम पीछे बने तो फिर आदम अलैहि सलाम दी औलाद भी पीछे बनी, तो अजे आदम ही नहीं बने, नबुवत दा आगाज ही नहीं होया, तो ये फैसला पैना होया कि खत्मे नबुवत दा ताज किना दे सर ते होवे। पर ये फैसला ते आदम तो भी पैना होया, ये हुण दा ते नहीं ना बकुआ, कल दा बाबे खादम रिजवी होरां शुरू कीता या मौलाना शाह अहमद नूरानी साहब ने शुरू कीता है, भी उन्हें शुरू नहीं कीता, ये ते आदम तो भी पैना तय हो गया, खत्म हो गया, अब नहीं समझ। भाई मसला करना है चाह रहा कि मसला ते हजरत आदम दे पैदा होने तो पैना खत्म हो गया, शुरू करने वाले वो पलीत ने जिन्ना मोड़े ना लाया है, गलती समझ आई कि ना? शुरू करने वाले वो खबीस ते पलीत कौम ने जिन्ना मुड़े इस मसले ने छेड़िया है, ते सन मुड़ा को दसना पिया बा जेड़े ये आंदे है पलीत है। तवज्जो ही आप दी के नाम ये मसला ना सुनिया छेड़िया है, ना देवबंदियां छेड़िया है, ना ये पाकिस्तान है छेड़िया है, ये असल च मसला छेड़िया होने और हजूर तो फौरन बाद दा छेड़ गया। तय हजूर तो आदम अलैहिस्सलाम तो भी पहला दा होया, मसला तय हो गया, मसला खत्म हो गया। अजे मैं ऐसी जट आने ना गल दी गड मार छड़ी, अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम नु बनाण तो पहला इस गल दी गड मारी, हजूर फरमाते ने इन्नी इंदल्लाह मक्तूबुन खातमन नबीयीन, मैं अल्लाह पहला लिखे है कि मुहम्मद खातमन नबीयीन ने आदम अलैहिस्सलाम नु पीछे पैदा किया है, तो फिर असी छेड़िया तो नहीं, छेड़िया हजूर सरकार दे हुंदियां, हजूर दी हयात दे आखरी अय्याम विच कुछ लोगों ने नबूवत दा दावा कीता। तो ये मुसलमा कज़ाब सी, इन्हें हजूर नु खत लिखिया कि अगर तुसी अपने तो बाद मैं नबी बना दियो, मेरी बादशाही दा नबूवत दा ऐलान कर दियो, तो मैं तुहाडा नबी मान लई, नहीं तो मैं भी नबी। हजूर सरकार ने हुजूर सरकार बैठे सन तो आपने तिनका उठाया,
आपने फरमाया मैं तेने इतना भी नहीं दे सकता। आपने समझा नहीं, मैं तो आने इतना भी वजह की है, दे क्यों नहीं सकते? क्योंकि हजूर किसे नबी नहीं बना सकते। नबी अल्लाह बनाया। आपने मेरी बात नु समझा नहीं, हजूर भी किसे नु नबी नहीं बना सकते। ओए हजूर की हजूर तो बात, अल्लाह भी किसे नु नबी नहीं बना सकता। मेरी बात नु तुसी महसूस कीता होना ये मैं क्यों आख्या ये गल मैं नहीं कीती जड़ी मैं कीती है ना भाई अल्लाह भी नबी नहीं बना सकता ये बात कीती है अल्लामा फजल हक खैराबादी रहमतुल्लाह अलैह ने इम्तिना उन नजीर किताब दे और इन दियो ना दलील की पेश की अल्लाह ने ऐलान कर दिता है अपने कुरान के मेरा नबी मुहम्मद खातमन नबी जी ने जी हूं होर बनाए ते फिर हजूर खातमन नबी जीन ना रहे ते जी हजूर खातमन नबी जीन ना रहे तो अल्लाह का कलाम गलत होया ते अल्लाह का कलाम गलत हो नहीं सकता लिहाजा एदा मतलब है कि हजूर तो बाद हुण नबी हो ही नहीं सकता। अल्लाह दी शान दे लायक नहीं कि उस पहले एक नु खातमन नबी जीन बनाया होवे तो मुड़ किसी होर नु भेजे लिहाजा हजूर तो बाद मुमकिन नहीं है कि अल्लाह किसी और नु नबी बनाए। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। जदों मैं यह आयत पढ़ी तो अपने उस्तादां ते सवाल किया कि अल्लाह फिर हर चीज ते कादर जो है एदे उत्ते कादर क्यों नहीं तो फरमाया अल्लाह उन्हां चीजा ते कादर मनिया जाएगा जिहड़ियां उहदी शान दे लायक ने जिहड़ियां उहदे शान दे लायक नहीं उन्हां उत्ते अल्लाह दी कुदरत नु नहीं मनिया जाएगा। अजीजो और साथियों खत्म नबूवत का मसला जन्नी नहीं है भाई गुमान का मसला है कुछ बंदे ने होर क्यास किया हो कुछ बंदे होर क्यास किया हो ये उत्ते क्यास कोई नहीं कुरान की वाजे नस है और हजूर ने अपनी जबान नाल इरशाद फरमा दिता है। क्या इरशाद फरमाया मेरे अल्लाह ने मा काना मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाह व खातमन नबीयीन और हुजूर ने इस इशारा कर दिया इरशाद फरमाया आना खातमन नबीयीन ला नबी बादी मैं खातमन नबीयीन एदा मतलब ए वे कि मेरे तो बाद कोई और नबी आ सकदा ऐ प्यारे दोस्तों और अजीजो एक सवाल जेन विच पैदा होता है हलो जी सवाल पैदा होया भाई सिखा नाल तुसी एड़ा नौ लड़दे हिंदुआ नाल नौ लड़दे ईसाइयां नाल नौ लड़दे नकादियानियां नाल एड़ा लड़दे क्यों तो उसकी वजह यह है भाजी मैं फिर मिसाल देना हूं गल समझा भाई ये पेप्सी की बोतल कोई खरीद लवे तो खरीदे कोको कोला की खरीदे तो खरीदे फांटा की खरीद लवे तो खरीद ले कोई अपना नवा ब्रांड बनाना चाहे तो बना ले ठीक है लेकिन जे कोई बोतल भरे ठट्टे जा दे ते टाइटल उन्हां दा चाड़े कोको कोले वाले तो फिर वो इतराज करनगे या नहीं इतराज करनगे कि भाई तू अपना ब्रांड बना ना साडे दी नकल ना उतार आपनु मसला समझ आया असि आने सिखां दा अपना ब्रांड ईसाई अपना ब्रांड रखते हैं हिंदू अपना सकाफत रखते हैं तहजीब रखते हैं उन्होंने अपना मजहब दीन है लानती ने अपना नाम मुसलमान रखते हैं तो विचू खत्म नबूवत के मुनकर मुसलमाना के दुश्मन ने इस तो ज्यादा खतरनाक मसले की समझ आई कि ना क्योंकि अपन मसीहत भी साढ़े वर्गिया बना दे कुरान साडा पढ़ते बोलिया सुनिया मुसलमाना ना दिन असी तो मुहम्मद रसूल नबी मनने आ कुरान पे पढ़ने आया मैं साढ़े मगर लगे
उसले कोई नहीं नंद आओ कूड़िया मिर्जे काने दे बारे की अकीदा रख दियो दस दस हजूर तो बाद नबुवत दा ऐलान करने आला जिली बरूजी किसे एतबार नाल भी वो बंदा भी काफिर है जेड़ा बंदा उस दे कुफर उते शक करे वो भी काफिर और बदतरीन काफिर ने क्योंकि मुसलमाना विच रले हुंदे ने वड्डियां वड्डियां ओहदियां ते बैठे हुंदे ने पता ही कोई नहीं लगता है कौन है कौन है कौन है और उन्होंने वह बिच्छू कैंची मार देने खबीस तू बचन बड़ा औखा होंगे जरा उत्तू रलिया हो ना बिच उन्हें तो बचन बड़ा औखा होंगे काफरां का तो पता हों सीधे सीधे काफर ने बेईमान ने इस वास्ते सब तू खतरनाक काफिर और वायद कौम है जिन्होंने काफर आख्या अल्लाह भी राजी होंगे अल्लाह का रसूल भी राजी इस वास्ते बदतरीन काफिर ने जेड़े खत्मे नबूवत दे मुनकरी आप इस तू आगाह होना लाजिम है खातम नबी जी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी शान है और जुमला नोट कर लो सब तो ज्यादा सहाबा खत्म नबूवत दे मसले में शहीद जंगे यमामा दे अंदर पिछलियां सारियां जंगा दा रिकॉर्ड टूट गया सी जो खत्म नबूवत दे मुनकरीन नाल नबी पाक दे सहाबा ने जंग की थी और हजरत खालिद बिन वलीद उस जंग नु लीड कर रहे थे अबू बकर सिद्दीक दी खिलाफत हजरत खालिद बिन वलीद दी क़यादत यमामा दे मकाम ते मुसलमा कज़ाब दे खिलाफ जंग और एक सियाह फाम हबशी सन हजरत वाशी रजी अल्लाह तआला अन्हु उन्हें को एक फन सी हर बंदे को एक फन उन्हें कोई हो जाता है बाद औकात वो इस दे बड़े माहिर सन बुनियादी तौर पे पहलवान सन उन्हें को एक फन सी एक ए जिदा साडा ए वे ना स्टैंड एक एडा को हथियार है उन सदे सन हरबा छोटा नेजा वो इस नु जदों निशाने ते मार दे सन वो जिथे मार दे सन कभी उन्हों का निशाना खता नहीं सी होया हजरत वाशी दा जंगे ओहद विच मक्के दे मुशरका ने उन्हां नू हायर कीता सी हायर समझदे वंगार ना उन्हां लियांदा सी जे तू हमजा हजूर दे चाचे ने शहीद करें ते असी तेनू आजाद कर देंगे और इतने पैसे भी दें उसने फिर जंगे ओहद विच हजरत अमीर हमजा नू नेजा मारिया और हजरत अमीर हमजा उसने वो हरबे दी जरब नाल शहीद हो वो पहलवान भी बड़ा सी और उस नू ए फन बड़ा सी क्यों बहुत दूर तो मारदा सी और निशाना उदा खता नहीं सी जाता उन पता लगा वो फिर उसने हजरत नबी पाक सरकार दे चचा जान दा सीना चीरिया शहादत तो बाद हजरत वाशी और उन्हां दा जिगर कट नक अखां कन्न कट दित्ते और हजूर बहुत तकलीफ और दुख है सर इन्ने मुजरम बंदे ने हजूर नु खत लिखिया फतह मक्का तो बाद कि या रसूल अल्लाह सारियां माफियां पे दें दियो मेरा भी जुर्म बड़ा वड्डा है मैनू भी दे दियो तो हुजूर ने उन्हें जवाब में एक आयत लिख के भेजी कुल या इबादी अल्लज़ीन असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फिरुज़ ज़ुनूबा जमीअ अल्लाह दी रहमत तो बेउम्मीद नहीं होना चाहिए आ जा मैं तेनू भी माफ कर तो रसूलुल्लाह ने उस बंदे ने भी माफ कर दिया जिस हजूर दे चचा नु इतनी बेदर्दी नाल शहीद मगर
इस्लाम ल्याउण तों बाद भी हजूर दे सामने नहीं सन आउंदे शर्मिंदगी शर्मिंदगी कि मैं हजूर सरकार क्योंकि जो रसूलुल्लाह सरकार दे उन्हें कलमा पढ़िया ना तो हजूर ने उन्होंने बहा के पूछा कि मेरे चाचा ने किवें शहीद किया वो फिर गल सुनैन लगे तो जो उन्हें शहादत सुनाई अमीरे हमजा दी तो हजूर रोन लग और मेरे नबी इतना रोए शिद्दत नाल के आपकी दाढ़ी मुबारक अथरुआं नाल तरो तो वह फिर उठ गए और हजूर दियाँ अखां दे सामने नहीं सन आउंदे कि मैं वेख्या हजूर दा गम ताज़ा हुंदा तो उन्होंने फिर पता चलिया कि एक हजूर का दुश्मन बड़ा वड्डा है और उसने बहुत बड़ा लश्कर जमा किया है। उन्होंने वो हरबा जिहड़ा हज़रत पीर रमदान मारिया सी वो ले लिया हथियार उस जंग शिरकत की और ताड़ विच रहे वेंदे रहे वेंदे रहे वेंदे रहे जदों उन्होंने निशाने ते आ गया ना उन्होंने फिर वो चुके उसके बड़े माहिर सन उन्होंने वो ही हरबा मारिया उस और जिवें हज़रत अमीर हमजा लगा सी उन्होंने निशाना चुके खता हुंदा नहीं सी बड़े माहिर सन वो उस खबीस नूं वासले जहन्नम कर गया और मुसलमानां दी जंग दा पासा पलट गया और मुसलमानां नूं फतह नसीब हो गई। उन्हें फिर उन्हें सीने चो छिकया ना जो तारीख मौजूद ने उन्हें एक लफ्ज बोलिया अपने उस हरबे नु मुखातब करके कि बिकी कतल ते खैरुन्नास बिकी कतल ते अशरुन्नास ऐ मेरे हरबे ऐ मेरे हथियार मैं तेरे नाल दुनिया के सब तो बेहतरीन इंसान नु भी शहीद किया है ते मैं तेरे नाल दुनिया के सब तो पलीद इंसान नु भी शहीद किया क्योंकि उस दौर दे साहबा सब तो पलीदों समय दिया जिहड़ा रसूलुल्लाह सरकार तो बाद नबुव्वत दा ऐलान ऐलान ए सब तो पली दे तो कम अज कम असी ईमान दे तीसरे दर्जे ते रविए ना के सब तो पली दे असी उस मिर्जे काने ने समझिए जिस रसूलुल्लाह सरकार तो बाद नबुव्वत दा दावा कीता सब तो पली दा पली दा पली दा सिखां तो हिंदुआं तो ईसाइयां तो सब काफरां तो बदतरीन पलीद काफर वो मिर्ज़ा काना है जिस रसूलुल्लाह तो बाद नबुव्वत दा ऐलान कीता साहबा दी सुन्नत उस बंदे तो नफरत करना जिसने रसूलुल्लाह सरकार दे खत्मे नबुव्वत दे ताज नूं चैलेंज तो मेरे अजीजों और साथियों आप जितना काम खत्मे नबुव्वत दा कर सकते हो मेरे सारे बच्चों नूं उहदा काम करना चाहिए काम करो दीन का और दीन का काम मेरे बच्चों करना तुहाडी जिम्मेदारी हो बाबा खादम रिज़वी बाबियां दीयां गल्लां बड़ा असर होंदा यार एवें सादा जी बोली च बाबा जी फरमा दे सोना मुंडियो उठो दीन का काम करो काम करो तो अल्लाह ने पाकिस्तान के नौजवानों के अंदर वो जज्बा भर दिता कि माशाल्लाह नौजवान बच्चे हजूर के दीन का काम करने वास्ते तैयार हो तैयार हो और हुजूर दे दीन दा काम कर और रसूलुल्लाह सरकार दे दीन दा काम करना हाँ असल ते सारे आस्थानियां ते जरूरी जरूरत कि सारे पीरखाने दीन दा काम कर दे सारे आस्थाने दीन दा काम कर दे सारे मदारिस दीन दा काम कर दे और अगर सारे दीन दा काम कर दे तो दीन दा काम सौखा हो जाता है। मैं तुहानू मिसाल देना सी ना कोई मस्जिद दी मकई लाई मकई जमीन साड़ी बेच यारे बेच के मस्जिद नूं कुछ पैसे ध्यान वो लगे सन तो उन्हें तो वड़ींदी नहीं थी भी तू इतवार तो बंदे ढेर सारे मैं उन्होंने आख्या यार वो मकई तो ला दे वो कह तू ना दसा मिनट है सारी वो उपराला बाहर छड़े मतलब की भाई कले लगे रहते तो भाजी बाले टेल आले भी होंगे तो शामा पै जानिया तो जे सारे रल के लगे मतलब जो दीन का काम तुम सिर्फ मौलवियां पीरां ते छड्डी रखना है तो मुड़ रफ्तार नहीं फड़ेगा जो सारे रल के करोगे फिर रफ्तार तेज हो जाए तो बेटा दीन दे काम नूं रफ्तार तेज करन वास्ते नौजवानां दी ब्लड दी जरूरत है आप अपना जो यंग ब्लड हो तुसी रसूलुल्लाह दे दीन दा काम करो काम करो हर बात साढ़े बोले पंछी समझते ने बा फेसबुक ते बह के दो चार गुस्ताखन गाला कढ़ छड़ियां ते काम तो होया पिया मैं कह जी सारा कर छड़िया माशाल्लाह जी सुहागे मार छड़े काम मुका छड़िया जी फड़ के भाई ये फेसबुक ग्राउंड रियलिटी नहीं है एक आर्टिफिशियल दुनिया है अमली काम करन दी जरूरत अमलन जद्दोजहद करने की जरूरत है फेसबुक के बारे मैं कहना हूं भाई फेसबुक से बैठे हो ना हबेली वो एक दूजे तो पूछता है भी जनाब अज की शामी खाया वो एडे पिज्जे की फोटो सेंड कर
वो अगू पुछता जनाब तुसी की खाया उन एडी सारी बर्गर दी जनाब फोटो सेंड करता जरा एडा वड्डा बर्गर दोवें एक दूजे जनाब एमोजीज भेज दें कि जनाब आज तो बहुत वीआईपी खाना खा रहे हो दुआ साग खाता गलती समझ आई है कि नहीं यानी ग्राउंड रियलिटी और फेसबुक की दुनिया च इना फर्क तो भाई ये जी आर्टिफिशियल लाइफ है ना सोशल मीडिया की ये तो निकलो बाहर फेसबुक से तो इमरान खान रोज वजीर आजम बनाई बैठे होंगे उन्होंने मनना रोज आंदन जी बस हर शे थले लग गई है बना छड़िया ने वजीर आजम उदू का शुदा बेचारा अंदर ही उठे बैठा जिसल आंदा बाहर निकलो बंदा निकलता कोई निकलता तो बेटा मैं सियासी बात नहीं करता ना मैं किसी सियासी जमात ना अलहमदुल्ला मस्जिद बह के बयाना मैं किसी सियासी जमात भी नहीं और मेरे नज़दीक सारे नहीं सारे नहीं हाँ जी पिंड पौली ना होंगे पुराने जमाने पौली होंगे वो खेस तड़द है तो एक कंज टुरदा दूजा गुआंज टुरदा कुछ और पूछे अब्बा जी ये दोवें पौली आपस में मुखालफ क्यों टुरदे उस आख्या सन नहीं लगता मैं मुखालफ पे टुरद विचू धागा इको जहा धर गल समझ आई है सन भी इंज ही लगता है दोवें गार एक दूजे के दरदारी से नवाज शरीफ मुखालफ ने ना भाई साहब ना ये सारे विचू रले समझ आई है थोड़ी जो कणक को नचा के जमीन ते आसमान तो सटी है कोई निकलिया सियासत बार बाहर निकलो साडे मुल्क दा जिम्मेदार मार गत्या कौन निकलिया इत्थे समझ ले लो फिर जे ये काम नून लीग वालियां दी हुकूमत आई जरदारी साहब नहीं बोले जरदारी साहब दी होई ते नून लीग वालियां कोई नहीं बोलना ते इमरान खान साहब भी कोई नहीं एक बारी भी काल दित्ता पर निकलो आ गरीब मार छड़िया मर जा सानू इस गल नाल की लगे तो ये है असल च भाई एना नाल मेरा तो कोई लेन देन है ना उन मिसाल दी है भाई ये फेसबुक की दुनिया और हकीकत की दुनिया बेटा जी और अमलन काम करके बखाओ उसकी मैं एक मिसाल देना ऐ बच्चा है रिजवी साहब उन्हें महफिल कराई है मैं पैगाम तुन दिता है तबलीग तुहाडे तक पहुंचाई है पैगाम तुहाडे तक पहुंचाया है तो ये महफल नूं बनाउण वास्ते खर्चा तो होया ऐ अमली काम ऐ अमली काम में अमली काम करो खत्मे नबूवत दा लिटरेचर लिखो लिटरेचर छपाओ दलायल लिखो दलायल छपाओ और आवाम तक पहुंचाओ मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म से आवाम नूं खत्मे नबूवत तो आगाही दो और मुख्तलिफ जगह से लोग इकट्ठिया करके उन्होंने खत्मे नबूवत तो बाखबर करो ताकि लोग इन्होंने पलीदा तो दूर ना और तमाम अकायदे हक्का अहले सुन्नत व जमात की तरवीज ओ इशात मेरे सारे बच्चे मिलकर करो अपने पिंड की मसाजिद नूं आबाद करो सब तो पहले आप खुद नमाजी बनो और लोग नमाज की तरकीब दो और तरतीब दो बाबा जी का एक पैगाम है जी उधर सुन लो और फिर दुआ आला हजरत दीमल बरकत मुजद्दद दीन व मिल्लत फरमा देने उन्हें जाना उन्हें माना ना रखा गैर से लिल्लाहि हमद मैं दुनिया से मुसलमान गया लिल्लाहि हमद दुनिया से मुसलमान गया आज ले उनकी पनाह आज मदद मांग उनसे फिर न मानेंगे कयामत में अगर मान गया अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वला